उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हूँ एक और नई वीडियो के साथ। पिछली वीडियोस में मैंने आपको सिखाया था कि आप फाइवर एफिलिएट मार्केटिंग में किस तरह से काम कर सकते हैं, और मैंने आपको सिखाया था कि हम एडोब फोटोशॉप पे बैकग्राउंड किस तरह से रिमूव कर सकते हैं। आज हम सीखेंगे OBS स्टूडियो के बारे में, जो मैं भी इस्तेमाल करता हूँ, कि उसमें हम नॉइस रिडक्शन कैसे करते हैं, और दूसरी बेसिक्स मैं आपको सिखाऊंगा। चलें चलते हैं OBS स्टूडियो पर। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ OBS स्टूडियो का। OBS स्टूडियो में जैसे कि मैं पहले वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, तो उस वक्त मैंने डिस्प्ले कैप्चर नहीं किया हुआ था। अब मैंने डिस्प्ले कैप्चर किया है, तो जो मेरी स्क्रीन पे खुला हुआ है वो आपको शो हो रहा है, और इसमें बहुत ज़्यादा स्क्रीन्स हैं, तो आपको इससे घबराना नहीं है। विंडो कैप्चर में ये होता है कि जब मैं विंडो कैप्चर पे करता हूँ तो स्क्रीन शो नहीं होती। डिस्प्ले कैप्चर पे जो मेरी स्क्रीन चल रही होती है कंप्यूटर में या लैपटॉप में, वो शो होती है। तो हम इसकी बेसिक सेटिंग्स जो है यहाँ प्लस से कर देते हैं। आपने यहाँ से जो है विंडो कैप्चर ऐड करना है तो विंडो कैप्चर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आपने डिस्प्ले कैप्चर ऐड करना है, आप डिस्प्ले कैप्चर ऐड कर सकते हैं। और अगर आपने ऑडियो इनपुट कैप्चर की सेटिंग्स करनी है यहाँ पर, जैसे कि मैंने यहाँ पर सेटिंग्स की नहीं है ऑडियो इनपुट कैप्चर की, मैंने मिक्सर स्टूडियो में यहाँ पर ये देखें, यहाँ पर मैंने इसको म्यूट किया हुआ है ताकि शोर ना आए ज़्यादा। और अगर इसकी आपने नॉइस रिडक्शन करनी है तो नॉइस रिडक्शन करने के लिए मैं आपको इसकी जो है सेटिंग्स बता देता हूँ कि किस तरह से करनी है। आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, फ़िल्टर्स पे जाएंगे। आपने ये देखें, मैंने ऑलरेडी जो है ये फ़िल्टर्स चूज़ किए हुए हैं जिनसे जो है नॉइस रिप्रेशन होती है, यानी कि रिडक्शन होती है, नॉइस नहीं आती इसमें। अच्छा, अब मैंने ये 3 फ़िल्टर चूज़ किए हैं। आपने अगर इसमें से कोई फ़िल्टर चूज़ करना होगा तो ये नीचे यहाँ पर प्लस का ऑप्शन होगा, आप इसको क्लिक करेंगे और यहाँ से आप ये फ़िल्टर्स जैसे कि मैंने चूज़ किए हुए हैं आप ये चूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं बारी बारी आपको बताता हूँ कि ये फ़िल्टर्स का क्या काम है। जैसे कि ये नॉइस सेपरेशन है, नॉइस सेपरेशन का फ़िल्टर आप तब लगाते हैं जब आपके बैकग्राउंड पे बहुत ही नॉइस है, फ़ैन चल रहा है या गाड़ियाँ चलने की आवाज़ है या टीवी चलने की आवाज़ है, तो आप इसको कम कर सकते हैं। मैंने इसको -30 dB रखा हुआ है। अगर आपको लगता है कि आपकी बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा नॉइस आ रही है तो आप इसको 20 भी कर सकते हैं। आप इसको और रिडक्शन, आप इसको और कम कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसको 30 ही रखा हुआ है, तो आप इसको और रिडक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। तो मैं इसको 30 ही रहने दूंगा। अच्छा, अब नॉइस गेट क्या है? नॉइस गेट ये होता है कि जब आप वीडियो बना रहे होते हैं या वीडियो के दौरान ये आवाज़ आती है रिकॉर्डिंग के बाद इस तरह की, ये उसको कम करता है। तो इसमें 2 सेटिंग्स होती हैं, एक क्लोज थ्री की, एक ओपन थ्री की। मैंने क्लोज थ्री की सेटिंग जो है -32 रखी हुई है, और ओपन थ्री की मैंने सेटिंग रखी हुई है -26 dB। या आप अपनी मर्ज़ी से भी रख सकते हैं। मैंने अटैक टाइम रखा हुआ है 25, और होल्ड टाइम रखा हुआ है 200, और रिलीज टाइम रखा हुआ है 150। अच्छा, अब गेन क्या होता है? गेन ये होता है कि मैं जब स्लो बोलता हूँ तो मेरी आवाज़ ज़्यादा आती है। अगर आप चाहते हैं कि आप स्लो बोल रहे हैं और आपकी आवाज़ ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की है, तो आप गेन को जो है उसको सेट करते हैं। जैसे कि मैंने गेन को जो सेट किया हुआ है वो 2.70 dB पे सेट किया हुआ है। आप अगर मज़ीद चाहते हैं कि आपकी वॉइस की क्वालिटी अच्छी हो तो आप इसको और भी कम कर सकते हैं, यानी कि आप स्लो बोलेंगे तो आपकी आवाज़ जो है वो क्लियर आएगी। तो इसको आपने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है सेट कर लेना है, और यहाँ से ओके आपने इसको कर देना है। अच्छा जी, चलिए अब मैं मज़ीद आपको इसकी सेटिंग्स बताता हूँ। मैं इसको कर देता हूँ इनेबल प्रीव्यू ताकि मज़ीद आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पर जब हम आते हैं इसकी सेटिंग्स में, तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये सेटिंग्स है, इस पर क्लिक करेंगे हम, और इन सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद आप ये देखें यहाँ पर ऑडियो की सेटिंग्स है आपकी, वीडियो की सेटिंग है आपकी। वीडियो की सेटिंग में ये आप रेजोल्यूशन जो है अपनी शो कर चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने 1920 रखी हुई है, आप 4K रख सकते हैं। मुख्तलिफ लिहाज से आप दूसरी रख सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। आउटपुट में आते हैं तो आउटपुट में बिटरेट बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ होता क्या है। बिटरेट ये होता है कि ये आपकी वीडियो की क्वालिटी होती है, क्योंकि जब आप OBS पे वीडियो अपनी रिकॉर्ड करते हैं उसके बाद आपने इसको एडिट करना होता है, तो आप जब वीडियो एडिटर पे इसको डालते हैं तो इसकी क्वालिटी जो है वो कम हो जाती है। ज़्यादा बिटरेट रखने से जो है आपकी वीडियो की क्वालिटी नहीं गिरती। पर ये जैसे कि मैंने 5000 रखी हुई है तो ये ठीक है। पर अगर आप इसको ज़्यादा बढ़ाएंगे, 8000 कर देंगे और इससे ज़्यादा कर देंगे, तो फिर आपका PC जो है वो स्लो चलने लग पड़ेगा। अच्छा, अब जैसे कि मैंने गेन की आपको सेटिंग बताई थी पहले, यहाँ पर कि जो है हम गेन की सेटिंग करते हैं इसलिए कि हम स्लो बोलें तो हमारी आवाज़ जो है वो यानी कि अच्छी क्वालिटी की है।
अच्छा, अब गेन की सेटिंग आप एक और जगह से भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक करेंगे, एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे। ये ऑडियो इनपुट कैप्चर, इसको जैसे कि मैंने 0.0 dB रखा हुआ है, आप इसको 10 से 12 dB भी कर सकते हैं ताकि आप स्लो बोलें और इसकी वॉइस जो है वो अच्छी क्वालिटी की आए। तो ये था OBS स्टूडियो का छोटा सा इंट्रोडक्शन। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।